आज पहला रोज़ा है तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ मैं अपनी इफ्तार शेयर करूं, रेसिपी जो हम आज इफ्तार करेंगे। अच्छा, इसको हम बहुत सिंपल रख रहे हैं। एक तो ये कि लॉकडाउन है, बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल भी नहीं होती। ऑब्वियसली फ्रूट्स, ऑरेंजेस, ये वो चीज़ें जो आसानी से अवेलेबल हो जाती हैं, येट इट इज़ फुल ऑफ न्यूट्रिशन। तो ये कि फास्टिंग के बाद बहुत ज़रूरी है कि न्यूट्रिशन बॉडी को मिलना। बहुत सारे लोग हैं जिनको बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल भी नहीं होती हैं, तो हम सबको इसका ख्याल रखना चाहिए, सिंपल रखना चाहिए चीज़ों को। वैसे भी लाइफ में सिंपल रखना चाहिए क्योंकि जंक फूड जो है वो हमारे लिए वैसे भी हेल्दी नहीं होता, आपकी बॉडी के लिए भी अच्छा नहीं होता, और दूसरा कंज्यूम नहीं होती वो चीज़ें क्योंकि आजकल हम कुछ कर ही नहीं रहे हैं। हम घर में बैठे होते हैं, कुछ करने को नहीं होता, तो जितनी आप फालतू चीज़ें खाएंगे, जितने समोसे पकौड़े खाएंगे तो बॉडी पे गलत इफेक्ट करेगा। वो वैसे भी नहीं खाना चाहिए, नॉर्मल डेज में भी नहीं खाना चाहिए। तो बहुत अच्छी बात है, इस तरह की चीज़ें अवेलेबल ही नहीं है आजकल। तो ये हमने कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं, 2 फ्रूट्स हो गए हैं, एंड द योगर्ट इज रेडी। अच्छा, मैं क्योंकि फ्लेवर्ड योगर्ट यूज़ नहीं करती हूँ, तो आई प्रेफर कि जो सादा योगर्ट आता है, जो यूजुअली डेयरी शॉप से मिलता है, वो मैं यूज़ करती हूँ। लेकिन उसमें अगर थोड़ा सा फ्लेवर अगर ऐड करना है, आपको बहुत खट्टा लग रहा है, तो थोड़ा सा हम ब्राउन शुगर ऐड कर सकते हैं, या नॉर्मल शुगर भी आप ऐड कर सकते हैं, वट एवर इज़ कन्वीनियंट फॉर यू। तो ये हो गया है रेडी। साथ साथ योगर्ट के साथ हम 2 डेट्स रखेंगे, 2 खजूर भी अगर आप दिन की खा लें तो ये पूरा एक आप समझ लें मील होता है। और ऑफ कोर्स लॉट्स ऑफ वाटर। पानी की हम प्रिपरेशन ऐसे करेंगे, सबसे पहले इसमें सीड्स डालेंगे। अच्छा, वैसे यूजुअली मैं पानी में डायरेक्ट ही डाल देती हूँ। आज मैंने आपको बताने के लिए कि हमने पानी में पहले से डाल के रखा है। तो चिया सीड्स यूज़ करेंगे, इसके बाद थोड़े से खीरे हैं जो हमारे पास मौजूद हैं, वो इस पर डालेंगे। लेमन अवेलेबल नहीं था, आपके पास अगर लेमन हो तो आप लेमन भी इसमें कट करके डाल सकते हैं। हमारा डिटॉक्स वाटर जो है वो रेडी हो जाएगा। सो दीज आर ऑरेंजेस। इसमें पानी ऐड करेंगे, ठंडा पानी। इफ्तार से पहले ठंडा पानी देके दिल चाहता है फौरन पी लो। ओके, सो द इफ्तार इज रेडी। तमाम लोगों को रमज़ान शरीफ बहुत बहुत मुबारक हो। हैव अ सेफ, हेल्दी, हैप्पी रमज़ान। कीप इट सिंपल येट फुल ऑफ न्यूट्रिशन। अपना ख्याल रखें, दूसरों का ख्याल रखें, मुझे दुआओं में याद रखें। लॉट्स ऑफ लव।